अस्सलाम वालेकुम। इन द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट ग्रेशियस द मोस्ट मर्सीफुल। आई एम मोहम्मद यासीन। दिस इज वर्चुअल क्लास ऑफ पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल थाइफ। दिस क्लास इज फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ ग्रेड 9। वी आर गोइंग टू डू ग्रामर एक्सरसाइजेज गिवन फ्रॉम पेज 127 टू 132। This is our 33rd video in this class. In our today's lesson, we shall review the tenses and do the exercises given in grammar. Pages are mentioned here. Dear students, you have done tenses. Let us review. You know very well present, past and future. These are three main tenses, and here simple, continuous, perfect and perfect continuous are their aspects. If it is present, there will be present simple, there will be present continuous, there will be present perfect, there will be present perfect continuous. Let us try to understand how it changes. How it changes. For example, I ate pizza. This is present simple. I ate pizza is present simple. How it changes when it becomes present continuous? Let us see. It will become I am eating pizza. Present simple was I eat pizza. It became I am eating pizza when it became present continuous. It became I have eaten pizza when it became present perfect. It became I have been eating pizza when it became present perfect continuous. You can try to understand. If you watch it carefully, you can understand it very well. I eat pizza, I am eating pizza, I have eaten pizza, I have been eating pizza. These are four aspects of present tense. They are called present simple, present continuous, present perfect continuous. Okay, now let us move to the past. When it is past, this will become I ate pizza. I ate pizza yesterday. What was in present? In present, it was I eat pizza. In past, it became I ate pizza. In past continuous, it became I was eating pizza. In past perfect, it became I had eaten pizza. In past perfect continuous, it became I had been eating pizza. What was present? I eat pizza. Let us move to the future now. In future, it will become I shall eat pizza. In future continuous, it will become I shall be eating pizza. In future perfect, it will become I shall have eaten pizza. And in future perfect continuous, it will become I shall have been eating pizza. Not very difficult it is. All are given at one page. You try to understand. Here was the first sentence, I eat pizza. And how it changes to make all other tenses, all other 11 are made by this. This is the 12th one.
You can try to understand. In class, we make practice. Your teacher read out the sentence and you have to tell the tense of the sentence. For example, if I say I am eating pizza, you have to tell this is present continuous tense. If I say I shall have eaten pizza, you have to say this is future perfect tense. In class, we make practice like this. As you are not in the class, there is a way to make practice to understand these tenses. The method is, you take a paper of A4 size, cut it into 12 pieces, On one side of the piece of paper, write the sentence, and on the other side of the piece of paper, write the tense. For example, if you are writing, I have eaten pizza, this will be on one side of the piece of paper, and on the other side of the piece of paper, you will write present perfect. You prepare 12 pieces of paper, we call them cards. You prepare those cards, 12 cards to understand 12 sentences. On one side of each card, you will write the sentence. On the other side of the card, you will write the tense. You will shuffle all of them. Shuffle means change their sequence. And then after that, take out one piece of paper, read out the sentence, and try to find out the tense of the sentence. Then from the back side, you will check. Could you find out the correct tense of that sentence? This is the way to make practice. I think you have got the idea how to make practice of these tenses. We are going to do exercise, next exercise. Dear students, before each translation exercise, there are a few sentences given, about 15, 20, 25. It is very important for all of you to read all those sentences. For example, we are going to do next exercise. Before that exercise, we are said that we are going to do the exercise which is a future perfect continuous tense. And it will be in active voice. For example, Bashir 2 ghante se sabak yaad kar raha hoga. Yes, this is future perfect continuous tense. And its translation is given here. Bashir 2 ghante se sabak yaad kar raha hoga. Bashir will be learning his lesson for 2 hours. Bashir will have been learning. Kisan 4 roz se hal chala raha hoga. The farmer will have been ploughing for 4 days. Parinde subah se chahcha rahe honge. Birds will have been chirping since morning. Dear students, try to read all these sentences which are given before the coming exercise. Let us move to the exercise. This exercise is given at page 128. Let us read and try to understand. To translate it into English. Log 4 baje se kuen se pani bhar rahe honge. The people will have been drawing water out of the well since 4 o'clock. Aap aadhe ghante se dipu se aata lete rahe honge. Dipu is given here. You will have been getting flour from the dipu for half an hour. Dipu is a shop, is a place, is an office where you get flour.
Usually it is provided by the government when we call it Dipu. Okay, तालबिलम 3 घंटे से पर्चा हल करते रहे होंगे. द स्टूडेंट्स विल हैव बिन डूइंग देयर पेपर फॉर 3 आवर्स. इकबाल कई सालों से शेर लिखते रहे होंगे. इकबाल विल हैव बिन राइटिंग वर्सेज फॉर सेवरल ईयर्स. खिलाड़ी 1 घंटे से हॉकी खेलते रहे होंगे. द प्लेयर्स विल हैव बिन प्लेइंग हॉकी फॉर 1 आवर. हेयर विल बी 1 आवर. इट इज रिटन हेयर ऑन आवर, दैट इज रॉन्ग. हेयर विल बी 1 आवर बिकॉज हेयर इज रिटन 1 घंटे से. लोगों की अक्सरियत 1984 से इस कानून की मुखालफत करती रही होगी. द मेजॉरिटी ऑफ द पीपल विल हैव बिन अपोजिंग दिस लॉ सिंस 1984. पार्ट नंबर 7. औरतें दोपहर से लड़ती रही होंगी. द विमेन विल हैव बिन फाइटिंग सिंस नून. तुम 15 मार्च से दहम का इम्तहान लेते रहे होगे. यू विल हैव बिन टेकिंग एग्जामिनेशन ऑफ द 10th क्लास सिंस मार्च. कुछ आदमी इतवार से रोजा रख रहे होंगे. सम पीपल विल हैव बिन फास्टिंग सिंस संडे. नेक आदमी 2 घंटे से दुआ मांग रहा होगा. द नोबल मैन विल हैव बिन प्रेइंग फॉर 2 आवर्स. वो कल से झूठे बहाने सुना रहा होगा. एट नंबर 7 इट इज गिवन आल्सो बहाने एक्सक्यूजेज. ही विल हैव बिन मेकिंग लेम एक्सक्यूजेज सिंस यस्टरडे. लड़के सुबह से दरिया में तैरते रहे होंगे. द बॉयज विल हैव बिन स्विमिंग इन द रिवर सिंस मॉर्निंग. लड़कियां सितंबर से स्वेटर बुनती रही होंगी. द गर्ल्स विल हैव बिन निटिंग स्वेटर्स सिंस दिसंबर. हम 15 मिनट से चाय तैयार करते रहे होंगे. वी शैल हैव बिन मेकिंग टी फॉर 15 मिनट्स. मदारी 5 बजे से तमाशा दिखाता रहा होगा. इट इज गिवन हेयर आल्सो जॉगलर मदारी. तमाशा दिखाना टू गिव शो. द जॉगलर विल हैव बिन परफॉर्मिंग शो सिंस 5 o'clock. Dear students, we have completed this exercise. This was given at page number 128. Let us move to the next exercise. Before the next exercise, there is some detail of that exercise. Let us read it and try to understand the tense of that exercise. In negative sentence, not is used after will or shall. एज अंडर. वो 7 बजे से अखबार नहीं पढ़ता रहा होगा. इफ यू लुक एट उर्दू यू कैन अंडरस्टैंड दिस इज अ नेगेटिव सेंटेंस. व्हाट हैव वी लर्नड हियर दैट वी शैल ऐड नॉट आफ्टर विल एंड शैल. नॉट इज एडेड आफ्टर विल. नॉट इज एडेड आफ्टर शैल. नॉट इज एडेड आफ्टर विल. वो 7 बजे से अखबार नहीं पढ़ता रहा होगा. ही विल नॉट हैव बिन रीडिंग द न्यूज़पेपर सिंस 7 o'clock. इफ द सीक्वेंस इज अ लिटल चेंज्ड देर विल बी नो प्रॉब्लम. ही विल नॉट हैव बिन. इट विल बी ओके. इट डज नॉट मैटर इफ यू राइट नॉट आफ्टर विल और नॉट आफ्टर हैव. दैट विल बी ओके. बोथ विल बी करेक्ट. Okay, let us move to the next exercise. बच्चा शाम से नहीं रोता रहा होगा. The child will have not been crying since evening.
एज आई टोल्ड यू बिफोर विल नॉट हैव बिन क्राइंग विल हैव नॉट बिन क्राइंग नो प्रॉब्लम बोथ आर करेक्ट. तमाशाई खेल में एक घंटे से दिलचस्पी नहीं लेते रहे होंगे. द स्पेक्टेटर्स तमाशाई जो लोग देख रहे होते हैं वी कॉल देम स्पेक्टेटर्स. स्पेक्टेटर्स विल हैव नॉट बिन टेकिंग इंटरेस्ट इन द प्ले फॉर एन आवर. डॉक्टर दोपहर से मरीजों को टीके नहीं लगाता रहा होगा. द डॉक्टर विल हैव नॉट बिन इंजेक्टिंग द पेशेंट्स सिंस नून. तैराक कल से दरिया में नहीं तैरते रहे होंगे. तैरना इज गिवन हियर एट नंबर 3 टू स्विम. द स्विमर्स विल हैव नॉट बिन स्विमिंग इन द रिवर सिंस यस्टरडे. बशीर 4 बजे से नोट नहीं गिनता रहा होगा. गिनना टू काउंट. बशीर हैज नॉट बिन काउंटिंग नोट्स सिंस 4 o'clock. पार्ट नंबर 5. नजमा 1 माह से कपड़े नहीं सीती रही होगी. नजमा विल नॉट हैव बिन सीविंग क्लोथ्स फॉर 1 month. पार्ट नंबर 7. नौकर 3 साल से मालिक की खिदमत नहीं कर रहा होगा. खिदमत करना टू सर्व इज गिवन हियर इन द वोकैबुलरी आल्सो. द सर्वेंट विल नॉट हैव बिन सर्विंग द मास्टर फॉर 3 years. पार्ट नंबर 8. काफला 1 हफ्ते से आगे नहीं चल रहा होगा. काफला इज गिवन एट नंबर 6. कारवान आगे चलना टू मूव ऑन इट इज गिवन हियर. आगे चलना टू मूव ऑन. द कारवान विल नॉट हैव बिन मूविंग ऑन फॉर 1 week. मूविंग ऑन फॉर 1 week. लोग पिछले साल से इस अखबार को नहीं पढ़ते रहे होंगे. द पीपल विल नॉट हैव बिन रीडिंग दिस न्यूज़पेपर फॉर द लास्ट ईयर. मेरे रिश्तेदार 4 साल से मेरे घर की हिफाजत नहीं कर रहे होंगे. हिफाजत करना टू लुक आफ्टर इज गिवन इन द वोकैबुलरी. ट्रांसलेशन विल बी माय रिलेटिव्स विल नॉट हैव बिन लुकिंग आफ्टर माय हाउस फॉर 4 years. आप 2 दिन से अफसर की खुशामद नहीं करते रहे होंगे. खुशामद करना इज गिवन एट नंबर 9. दैट इज टू फ्लैटर. दैट इज टू फ्लैटर. ट्रांसलेशन विल बिकम यू विल नॉट हैव बिन फ्लैटरिंग द ऑफिसर फॉर 2 days. पार्ट नंबर 12. हम अगस्त से उसको तोहफे नहीं देते रहे होंगे. वी शैल हैव नॉट बिन सेंडिंग हिम गिफ्ट्स सिंस अगस्त. वो सोमवार से फल नहीं खा रहे होंगे. दे विल नॉट हैव बिन ईटिंग फ्रूट्स सिंस मंडे. ठेकेदार 16 तारीख से फौज को खुराक मुहैया नहीं करते रहे होंगे. एट नंबर 10. टू सप्लाई खुराक मुहैया करना टू सप्लाई. ट्रांसलेशन विल बी द कॉन्ट्रैक्टर्स ठेकेदार कॉन्ट्रैक्टर्स. द कॉन्ट्रैक्टर्स विल नॉट हैव बिन सप्लाइंग फूड टू द आर्मी सिंस 16th इंस्टेंट. फॉर डेट यू कैन राइट इंस्टेंट. हमारा वजीर आजम
1970 से ऐसी गलतियां नहीं करता रहा होगा। टू मेक मिस्टेक्स, गलतियां करना, टू मेक मिस्टेक्स। आवर प्राइम मिनिस्टर विल नॉट हैव बिन मेकिंग सच मिस्टेक्स सिंस 1970। डियर स्टूडेंट्स, वी हैव कंप्लीटेड दिस एक्सरसाइज, लेट अस मूव फॉरवर्ड टू स्टार्ट नेक्स्ट एक्सरसाइज। देर इज सम डिटेल, सम सेंटेंसेस टू अंडरस्टैंड द नेचर ऑफ द एक्सरसाइज। लेट अस रीड द इंस्ट्रक्शंस एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड। इन इंट्रोगेटिव, इन इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस विल और शैल आर यूज्ड इन द बिगिनिंग ऑफ सेंटेंस। यस स्टूडेंट्स, वी कम टू नो हियर दैट वी आर गोइंग टू डील विद इंट्रोगेटिव्स, क्वेश्चंस। इन केस ऑफ क्वेश्चंस वी शैल राइट विल और शैल इन द बिगिनिंग ऑफ द सेंटेंस। एज यू कैन सी हियर, क्या तुम सुबह से बातें करते रहे होगे? Will you have been talking since morning? Will is written in the beginning. Will, and this home is question word. Yes, if there is question word, it will become before will. Before will, we shall write question word if it is there. आप 2 घंटे से किसका इंतजार करते रहे होंगे? Whom will you have been waiting for 2 hours? Let us move to the exercise. This exercise is given at page number 130. क्या लोग 1 माह से इस कानून के खिलाफ एहतजाज कर रहे होंगे? खिलाफ, खिलाफ अगेंस्ट, एहतजाज करना, प्रोटेस्ट। ट्रांसलेशन ऑफ नंबर 1 विल बिकम, विल द पीपल हैव बिन प्रोटेस्टिंग अगेंस्ट दिस लॉ फॉर 1 month? तलबा पुलिस के खिलाफ सुबह से नारे क्यों लगा रहे होंगे? Why the students will have been raising slogans? नारे लगाना, raise slogan. Why the students will have been raising slogans against the police? क्या बावर्ची 9 बजे से खाना पकाता रहा होगा? Will the cook have been making food since 9 o'clock? औरत 1 घंटे से बावर्ची खाने में क्या भून रही होगी? भूनना, टू रोस्ट। व्हाट विल द वोमैन हैव बिन रोस्टिंग इन द किचन? फॉर 1 आवर, फॉर 1 आवर इज मिसिंग हियर, यू विल राइट हियर फॉर 1 आवर। लड़के 8 बजे से क्या मजमून लिखते रहे होंगे? एट नंबर 4, मजमून, एसे। व्हाट एसे विल द स्टूडेंट्स हैव बिन राइटिंग सिंस 8 o'clock? सिंस 8 o'clock। पार्ट नंबर 6, मुसव्वर 5 माह से किसकी तस्वीर बनाते रहे होंगे? Whose picture will the painters have been drawing for 5 months? कल से, I'm sorry, I forgot to tell you, at number 5, what is given here? Painter, मुसव्विर, painter. कल से कितने मजदूर ईंटें उठाते रहे होंगे? ईंटें, ब्रिक्स। हाउ मैनी लेबरर्स विल हैव बिन कैरियिंग ब्रिक्स सिंस यस्टरडे? कुत्ता कब से दुम हलाता रहा होगा? टू वैग टेल, दुम हलाना, टू वैग टेल।
Since when will the dog have been wagging tail? क्या शहद की मक्खियां 15 मिनट से काटती रही होंगी? At number 8, it is given bees. शहद की मक्खियां, bees. To sting, काटना, डंग मारना. Translation number 9 will become, will the bees have been stinging for 15 minutes? क्या माली सुबह से क्यारियों से घास काट रहा होगा? Will the gardener have been cutting grass from the beds since morning? क्या ये आदमी 2 साल से खामखा तनख्वाह वसूल करता रहा होगा? Will this man have been receiving salary for nothing for 2 years? बादशाह 4 दिन से शहर की गलियों में क्यों घूमता रहा होगा? Why will the king have been going through the streets of the city for 4 days? क्या गवर्नर रात से अवाम में घुल मिल जाता रहा होगा? Number 10, to mingle, घुल मिल जाना. Will the governor have been mingling with common people since night? ये आलम आदमी 1 साल से एक किताब का तर्जमा करता रहा होगा. Scholar, आलम, scholar. Will this scholar have been translating this book for 1 year? क्या बाप अपने बेटे के सर पर 10 मिनट से हाथ फेर रहा होगा? हाथ फेरना, to pat. Will father have been patting his son's head for 10 minutes? Dear students, this exercise is over. Before next exercise, there is some detail. We are told here that the next exercise will be in future indefinite tense. It will be passive voice and affirmative sentences will be there. ये मैच कराची में खेला जाएगा. दिस मैच विल बी प्लेड एट कराची. कल हस्पताल का इफ्तिताह किया जाएगा. द हॉस्पिटल विल बी इनॉगरेटेड टुमारो. यू कैन सी ऑल आर गिवन इन पैसिव वॉइस. पैसिव वॉइस मींस द सब्जेक्ट इज नॉट डूइंग एनीथिंग. द मैच इज नॉट डूइंग एनीथिंग. दैट इज वाई इट इज पैसिव वॉइस. And the tense is future indefinite tense. This is not negative, not interrogative. That is why it is affirmative. Let us move to the exercise. ये पार्सल वापस भेजा जाएगा. ये पार्सल वापस भेजा जाएगा. This parcel will be sent back. तुम्हारे खत का जवाब दिया जाएगा. Your letter will be replied. बच्चों में मिठाई तकसीम की जाएगी. Sweet will be given away among the children. गंदम की फसल अप्रैल से काटी जाएगी. गंदम की फसल वीट क्रॉप विल बी हार्वेस्टेड इन अप्रैल. स्कूल लाइब्रेरी के लिए म्यारी कुतब स्टैंडर्ड बुक्स खरीदी जाएंगी. स्टैंडर्ड बुक्स विल बी परचेज्ड फॉर द स्कूल लाइब्रेरी. नंबर 6 इज किसानों को बिला सूद कर्जा दिया जाएगा. लोन विदाउट इंटरेस्ट विल बी गिवन टू द फार्मर्स. पुल बनाने के लिए सीमेंट फ्राहम किया जाएगा. फ्राहम करना टू सप्लाई. सीमेंट विल बी सप्लाइड फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्रिज. तुम्हें कॉलेज में दाखिला दिया जाएगा. यू विल बी गिवन एडमिशन इन कॉलेज. इस साल 2 नए टैक्स लगाए जाएंगे. टैक्स लगाना, टू इम्पोज टैक्स. 2 new taxes विल बी इम्पोज दिस ईयर. मुसाफरों को कई सहूलतें फ्राहम की जाएंगी. सहूलतें, फैसिलिटीज, दैट इज गिवन हेयर. मैनी फैसिलिटीज विल बी प्रोवाइडेड टू द पैसेंजर्स. मुल्क में ज़रई इस्लाहात नाफज की जाएंगी. ज़रई एग्रीकल्चर.
इस्लाहात रिफॉर्म्स नाफिज करना टू इम्प्लीमेंट, नाफिज करना टू इम्प्लीमेंट. एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स विल बी इंट्रोड्यूस्ड इन द कंट्री, इंट्रोड्यूस्ड इन द कंट्री और इम्प्लीमेंटेड इन द कंट्री, बोथ आर करेक्ट. नई सड़कें बनाने पर हजारों रुपए खर्च किए जाएंगे, थाउजेंड्स ऑफ रुपीज विल बी स्पेंट टू ले न्यू रोड्स. चिड़ियाघर में कुछ नए जानवर लाए जाएंगे. सम न्यू एनिमल्स विल बी ब्रॉट इन द जू. तारक की तस्वीर नुमाइश में रखी जाएगी, नुमाइश एग्जीबिशन दैट इज गिवन हियर. द पिक्चर ऑफ तारक विल बी डिस्प्लेड इन एग्जीबिशन. सदर की आमद पर बैंड बजाया जाएगा, बजाना टू प्ले. बैंड विल बी प्लेड एट द अराइवल ऑफ द प्रेसिडेंट. डियर स्टूडेंट्स, वी हैव कंप्लीटेड दिस एक्सरसाइज, दैट इज ऑल फ्रॉम आवर टूडेज लेसन. We have completed our syllabus of class 9. You know very well, we have already completed our textbook. Grammar is finished also. See you later in a new lesson. Goodbye.